भीषण गर्मी से तपते महाराष्ट्र के लिए राहत भरी खबर है। राज्य के 9 जिलों में आज से अगले 4 दिनों तक मूसलाधार बारिश होने का अनुमान लगाया जा रहा है। इन इलाकों में मौसम विभाग ने येलो अलर्ट भी जारी किया है। कई इलाकों में मानसून पूर्व बरसात ने हाजिरी लगाई है। महाराष्ट्र के अलग अलग क्षेत्र की बात करें तो पश्चिम महाराष्ट्र के कोल्हापुर समेत सांगली, सातारा और सोलापुर में बरसात होने का अनुमान है। इसके अलावा मराठवाड़ा क्षेत्र के लातूर, उस्मानाबाद समेत नांदेड़ में भी बारिश होने की पूरी संभावना है। कोकण की बात करें तो रायगढ़ और सिंधुदुर्ग में मूसलाधार बारिश होगी। मराठवाड़ा क्षेत्र में बीड़ में हल्की बारिश होने का अनुमान है। भंडारा जिले में रविवार रात जोरदार बारिश हुई। इसी तरह राज्य में मानसून के लिए अनुकूल माहौल पूरी तरह से तैयार हो चुका है। ब्यूरो रिपोर्ट, एंटी करप्शन न्यूज।